तो बच्चों हमारे पास कौन कौन से खिलौने हैं। तो बच्चों हमारे पास देखो कितने सारे खिलौने हैं। तो हमारे पास ट्रक मास्टर, रेबिट कार, ऑटो रिक्शा, दो मारुतीस और जेसीबी, बेबी कार, ट्रैक्टर ट्रॉली और बिग जेसीबी। तो चलो बच्चों, हमारे पास बहुत सारे खिलौने हैं। तो वाह बच्चों, हमारे पास कितने खिलौने हैं। तो देख लो, ऑटो रिक्शा, बेबी कार, माउस कार। तो ये एक कमांडर कार है जो कि इधर उधर ले जाती है बच्चों को। तो ये क्या, इसके तो टायर निकल गए हैं। तो चलो बच्चों, इसे हम साइड में रखते हैं। तो बच्चों हम इसे साइड में रखते हैं। तो चलो बच्चों, इसके तो टायर निकल गए, इसे हम साइड में रखते हैं। तो अगला नंबर ये ट्रक। तो ये बच्चों ट्रक है जो मिट्टी को इधर उधर लेके जाता है और किसी भी ख़राब गाड़ी को हम इसमें रख के इधर उधर ले जा सकते हैं। तो ये बच्चों देखो, इस ख़राब गाड़ी को हम रख रहे हैं और इसे इधर से उधर ले जा सकते हैं बच्चों। तो ये ट्रक इस काम में आता है बच्चों। तो बच्चों ये ट्रक इस काम में आता है जो मिट्टी से इधर उधर ले जाता है और ख़राब गाड़ियों को भी इधर उधर ले जाता है।